students, we continue the question number 4 of chapter 20. That is, find the perimeter of a rectangle whose length is equals to 6 cm, breadth is equals to 4 cm. यहाँ पे हमें क्या find out करना है? Perimeter of a rectangle. So, first we write the formula of perimeter of a rectangle. ये बच्चों आपको मैंने बताया है कि perimeter of a rectangle का formula क्या होता है? So, we write it here, perimeter of a rectangle is equals to 2 multiply length plus breadth. This is the formula of perimeter of a rectangle. Again I repeat, what is the formula of perimeter of a rectangle? That is equals to 2 multiply bracket mein length plus breadth. Now we put or substitute the value of length and breadth already given in our question. जो कि हमें question में दी हुई है, उसको हम यहाँ put up करेंगे. Now we write 2 multiply, if as it is आएगा. अब length कितना given है हमें? 6 cm. यहाँ हम लिख देंगे 6 cm, फिर plus sign आएगा. Breadth कितनी given है हमें? That is 4 cm. तो we write here 4 cm. अब हम क्या करेंगे? फिर से हम इसको 2 multiply और इन दोनों को जो bracket के अंदर जो हमारी digit है उन्हें plus कर देंगे. तो we add this 6 plus 4, that is 10 cm. अब हम क्या करेंगे? इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? 2 से. तो 10 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, that comes 20 cm. This is your answer, that is the perimeter of a rectangle. तो बीके यू कैन राइट इट, हैंस द पेरिमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल इज 20 सेंटीमीटर. तो इस तरीके से हम पेरिमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल को फाइंड आउट करेंगे. नाउ चिल्ड्रन, यू सी द बी पार्ट, दैट इज लेंथ इज 5 सेंटीमीटर एंड ब्रेथ इज 2.5 सेंटीमीटर. अगेन यू राइट द फॉर्मूला ऑफ पेरिमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल. That is, perimeter of a rectangle is equals to 2 multiply length plus breadth. सबसे पहले हम formula लिखेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे length और breadth की value put up करेंगे. तो length कितनी given है हमें? 5 cm. तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? 5 cm. अब breadth कितनी given है हमें? That is 2.5 cm. तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? 2.5 cm. अब हम क्या करेंगे? सबसे पहले जो bracket के अंदर digit given है, उसको plus करेंगे. तो इसको हम plus करेंगे. यहाँ पे decimal point नहीं है, तो हम कैसे लिख सकते हैं इसे? 5.0, और ये हो जाएगा 2.5. फिर हम add करेंगे, तो 0.5 और 5 plus 2, that is 7. 2 multiply 7.5 cm. अब हम इसको 2 से multiply करेंगे, 2 5s are 10, 2 7s are 14, plus 1 carry, that is 15. अब हम decimal point लगाएंगे, यहाँ देखेंगे कि digit से पहले decimal point है, तो यहाँ भी एक digit से पहले हमारा क्या लग जाएगा? Decimal point, और यहाँ पे इसकी unit क्या आएगी? Centimeter. तो our answer is perimeter of a rectangle is 15 centimeter. Now student, you see the question number 5. Complete the table. इस तरीके से आपको टेबल गिवन है और आपको जहाँ कुछ भी डिजिट फिलअप नहीं है उसको फिलअप करना है और इस तरीके से इस टेबल को कंप्लीट करना है. नाउ हियर यू सी द साइड ऑफ द स्क्वायर एंड हियर इज द पेरिमीटर. मतलब ये टेबल टू पार्ट्स में डिवाइड है, साइड ऑफ द स्क्वायर और इधर है पेरिमीटर. इट मीन्स फर्स्ट जो आप देखेंगे उसमें साइड
square. You know the formula of perimeter of a square. What is the formula? The perimeter of a square is equals to 4 multiplied by side. हमें perimeter of a square का formula पता है, क्या होता है? 4 multiplied by side. ये हमारा perimeter of a square का formula हो गया. अब हमने यहाँ पे क्या given है? हमें side given है. तो हम perimeter of a square easily find out कर देंगे. We put the value of side here. Side की value हमने क्या रखी यहाँ पे? 4.5 centimeter. Now we multiply 4 5s are 20. Again, 4 4s are 16 plus 2 18. अब एक digit के बाद point है, तो ये आ जाएगा और our answer comes is 18 centimeter. It means perimeter is 18 centimeter. Perimeter of a square क्या आया हमारा? 18 centimeter. You write the unit also, because that is very very important. You don't write only 18, you mention the unit also. It is clear? In this way we find out the perimeter and we complete the table. Now in next, you see the perimeter is given and you find out the side of the square. यहाँ पे हमें पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर गिवन है, हमें क्या फाइंड आउट करना है? साइड ऑफ द स्क्वायर. तो वी नो द फॉर्मूला. अब इसको कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले हमें पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर का फॉर्मूला बताना चाहिए. तो हमें पता है कि पेरीमीटर ऑफ अ स्क्वायर इज इक्वल्स टू 4 मल्टीप्लाई बाय साइड. अब हमें साइड कैलकुलेट करनी है बच्चों. We can write it here, side of a square. Side of a square is equals to, वहाँ पे स्पेस नहीं है, इसलिए मैं is equals to यहाँ पे लिख रही हूँ. Side of a square ये इसी के बाद है. Clear? Side of a square is equals to perimeter of a square divided by 4. हमें साइड निकालनी है स्क्वायर की, तो हम क्या करेंगे? पेरीमीटर को किससे डिवाइड कर देंगे? 4 से. इन दिस वे वी फाइंड आउट द साइड ऑफ अ स्क्वायर. और हम साइड ऑफ अ स्क्वायर इजीली निकाल. अब यहाँ पे देखिए, साइड ऑफ अ स्क्वायर इज इक्वल टू, पेरीमीटर कितना गिवन है स्क्वायर का? दैट इज 624 मीटर. यहाँ पे लेंथ की यूनिट मीटर है, तो जो हमारी साइड आएगी वो भी, उसकी यूनिट कौन सी आएगी? मीटर. उसकी यूनिट मीटर में आएगी, क्योंकि यहाँ पे हमारे को मीटर दिया हुआ है. तो पेरीमीटर की वैल्यू यहाँ रखेंगे हम सबसे पहले 624 मीटर एंड देन डिवाइडेड बाय 4. हमने क्या किया? जो पेरीमीटर गिवन था उसकी वैल्यू यहाँ रख दी, और यहाँ पे ऑलरेडी 4 है तो यहाँ भी 4 लिख दिया. अब इसको किससे डिवाइड करेंगे हम? 4 से. तो हमारा क्या आंसर आएगा जब हम डिवाइड करेंगे? तो आप इस तरीके से यहाँ वर्किंग शो कर सकते हैं, डिवाइड को शो कर सकते हैं. दैट इज 4 1 का 4, देन 2, देन 2 4 5 का 20, देन 2 1 4, देन 4 6 का 24. And our answer is 156 meter. तो हमारा आंसर क्या आएगा? 156 meter. इस तरीके से हमने डिवाइड करके देखा उसकी क्वेश्चन क्या आई, 156. तो वो हमारा क्या फाइंड आउट हो गया? साइड ऑफ अ स्क्वायर. और हमने यहाँ लिख दिया 156 meter. Now you can understand how we solve or how we complete the table. Whatever is given according to that we solve it. अगर हमें side given है तो हम perimeter of a square इसी निकाल सकते हैं. अगर perimeter of a square given है तो हम side भी find out कर सकते हैं. बस हमें perimeter side of a square निकालने के लिए ये formula use करना है. That is perimeter divided by 4. Is it clear? Student, you
see the next table, that is length, breadth and perimeter of the rectangle. Length is given, that is 140 cm, breadth here is blank, and perimeter of the rectangle is 400 cm. It means hame length given hai, breadth find out karni hai aur perimeter of a rectangle bhi given. So first we should remember the formula of perimeter of a rectangle. So we write it here, perimeter of a rectangle is equals to 2 multiply length plus breadth. Yahan pe perimeter P ka full form perimeter hai, length ka full form L hai, breadth ka full form L ka full form length aa jayega aur P ka full form breadth aa jayega. Iski short form use kiye hain. नाउ पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल का फॉर्मूला ये हो गया. अब इस ब्रैकेट को हम इस तरीके से ओपन कर सकते हैं, 2L प्लस 2B. अब हमको क्या निकालना है स्टूडेंट्स, ब्रेथ निकालना है. तो हम ये जो है हमारा पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल, या हम इसको ऐसे लिखते हैं 2 ब्रेथ. इसी कर सकते पेरीमीटर of a rectangle minus 2L length. हमने क्या किया, फॉर्मूले को हमें चेंज करना पड़ा. या तो आप 2B को यहाँ रहने देते और इसको यहाँ लाते तो यही हो जाता पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल माइनस 2L. यहाँ से ये इस साइड जा रहा है तो इसका साइन क्या हो जाएगा, अपोजिट हो जाएगा, क्योंकि ब्रेथ के साथ था लेंथ तो उधर जाएगा तो इसमें क्या आ जाएगा, माइनस. क्लियर, ध्यान से समझिए इसे. तो अब हमें सिर्फ ब्रेथ निकालना है बच्चों. तो पहले हम यहाँ पे अभी 2 को लिखा रहने देंगे, बाद में हम डिवाइड में ले जाएंगे ताकि आपको इसी भी समझ आ जाए. नाउ पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल कितना गिवन है, 400 cm. तो हमने यहाँ पे कितना लिख दिया, 400 cm माइनस 2. अब इसको किससे मल्टीप्लाई किया, हमने लेंथ क्या गिवन थी, 140 cm. 2 को किससे मल्टीप्लाई कर दिया, 140 से. तो कैलकुलेट, नाउ वी कैलकुलेटेड 400 cm माइनस 2 0s are 2 4s are 8 2 1s are 2 cm. नाउ दिस इज 2 ब्रेथ. स्टूडेंट्स carefully you look at the blackboard. Now after that you subtract it. अब हम क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे, 0 minus 0 0, then 10 minus 8 2, and 3 minus 2, that is 1. Here 120 cm. अब हमारा यहाँ पे सिर्फ ब्रेथ निकालना है. अभी तक तो ये 2 ब्रेड खा रहा था, अब से ब्रेड निकालना है. तो हम क्या करेंगे, इससे डिवाइड कर देंगे इसको 2 से. ये किससे डिवाइड हो जाएगा स्टूडेंट्स, हमारा 2 से, क्योंकि यहाँ पे 2 था तो यहाँ आएगा तो ये डिवाइड में आता है. तो ये डिवाइड करेंगे तो क्या आंसर आएगा, डेट इज 60 cm. तो हमारा लेंथ कितना आ जाएगा, डेट इज 60 cm. सॉरी नॉट लेंथ कम्स, डेट इज ब्रेथ कम्स, क्योंकि हम ब्रेथ निकाल रहे थे तो अवर ब्रेथ इज 60 cm. तो हमारे ब्रेथ कितनी आ गई, 60 cm. इसी तरीके से स्टूडेंट्स हम लेंथ भी फाइंड आउट कर सकते हैं, कि लेंथ में भी हमें जो भी गिवन हो उसके अकॉर्डिंग हम इसको सॉल्व कर सकते हैं स्टूडेंट्स. नाउ इज इट क्लियर ऑल ऑफ यू, अगेन आई एक्सप्लेन, सो लिसन केयरफुली. लेंथ, ब्रेथ, पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल, हियर ब्रेथ इज नॉट गिवन एंड लेंथ एंड पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल इज गिवन. तो फर्स्ट वी राइट द पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल, द फॉर्मूला ऑफ पेरीमीटर ऑफ ए रेक्टेंगल अभी हमने यहाँ पे डिवाइड में 2 नहीं लिखा क्योंकि वो दोनों
डिवाइड में आ जाती है। तो हमारा 120 सेंटीमीटर गिवन था और इसकी आगे 2 था तो ये डिवाइड में आ गया 2, इसे डिवाइड किया तो हमारा आंसर आ गया 60 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हम जो भी टेबल में फाइंड आउट करने को बोला है उसे फाइंड आउट कर लेंगे। तो लेंथ अगर बोली होती तो लेंथ को भी इसी तरीके से हम फॉर्मूला बना के और उसको कैलकुलेट करते हैं। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड इट, प्रैक्टिस इट, देन इजीली यू कैन सॉल्व।